ठंडी रात, खामोशी चारों तरफ, बस एक कोना जहां अंगीठी जल रही है। उसकी आवाज जैसे दिल से बात कर रही हो। हर चिंगारी के साथ कोई याद जागती है, कभी बचपन की, कभी किसी अपने की। उस गर्माहट में सिर्फ आग नहीं, जज्बात भी जलते हैं। धीरे धीरे लकड़ी सुलगती है और मन को ठहरना सिखाती है, जैसे कह रही हो शांति कभी बाहर नहीं, अंदर होती है। तुम बस बैठो, कुछ मत सोचो, बस उस टिक टिक की आवाज सुनो, वो आवाज जो सुकून बन जाती है। और फिर एहसास होता है जिंदगी की सबसे गर्म चीज आग नहीं, बल्कि अपनों का एहसास है। कभी कभी सुकून किसी बात में नहीं, बस एक पल की गर्माहट में छिपा होता है।